पश्चिम बंगाल कोलकाता येथील डॉक्टर अत्याचार व खून प्रकरणे अकोल्यामध्ये एम बी बी एस विद्यार्थ्याचे पाचव्या दिवशी सुद्धा आंदोलन सुरू देशातील नामवंत राज्य शहर असलेल्या कोलकाता येथील डॉक्टरवर झालेल्या शारीरिक अत्याचारवर खून प्रकरणात त्यांना न्याय मिळावा व आरोपीला फाशी द्यावी त्याकरिता अकोला शहरांमध्ये एम बी बी एसच्या डॉक्टरांनी रॅली काढून सरकारच्या विरोधात निषेध करण्यात आला केंद्र सरकार व राज्य सरकारने याच्यावर तातडीने कारवाई करावी अन्यथा पुढचे परिणाम वाईट होतील असेही आंदोलनकर्त्यांनी सांगितलं अकोला येथील शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व सर्वोप सर्वोपचार केंद्रातील डॉक्टरांनी ही मागणी केली आहे तात्काळ कारवाई करावी अन्यथा परिणामांना सामोरे जा असे डॉक्टरांनी आवाहन केले आहे कलकत्ता या शहरामध्ये एक मेडिकल छात्रा यांच्यावरती जे जे सेकंड इयर यांचं चालू असतात यांच्यावरती एक गुप्त केलेलं आहे आणि त्या ठिकाणी आपण पाहू शकतो की अशा गाड्या पोहोचण्यासाठी या शे या भारत देशामध्ये ज्या महिला ज्या आहेत ह्या सुरक्षित नाही आहेत एकीकडे नरेंद्र मोदीजी आपलं म्हणत आहे की महिला सुरक्षा अभियान <हुँ। क्षाथ> चालू आहे आणि दुसरीकडे या ठिकाणी <गाए>। जे आजचे जे डॉक्टर <क्षाथ> आहेत <ना> भविष्यामध्ये <गाए>। डॉक्टर <क्षाथ> होणारे आहेत ते देवाच्या जाग्यावरती आहेत आणि अशा देवाच्या लोकांवरती जे दे लोकांचे प्राण होतात आज त्यांचं जीवन धोक्यामध्ये पडलेलं त्यांना जिवंत मानले जाते त्यांच्यासोबत वेगळं कृत्य केलं त्यासाठी आज मलकापूर मेन हॉस्पिटलमध्ये जे शास्त्र जे आहेत त्यांनी आज आता यांचा तिसऱ्या दिवसात आमचा स्ट्राईक आहे तर यांचं जे पूर्ण जे म्हणणे बघू यांचं काय चालू महिला प्रधानमंत्री जो महिला के ऊपर जो तो अत्यागढ़ हो रहे उसको तो बोल तो भी नहीं पा रहे और यहाँ पे पूरे भारत देश के अंदर में जो डॉक्टर जो एक भगवान की जगह पे माने जाते हैं और आज वो सेफ नहीं है तो उसके बारे में आपकी क्या राय और प्रोफेशन का ऐसा नहीं एक महिला के साथ हुआ है हम डॉक्टर के साथ कुछ होता है तो पूरी जनता चुप रहती है लेकिन हमारे साथ हम हमसे कोई चूक होती है गलती में भी तो सारी उंगली हमारी तरफ उठते हैं लेकिन आज एक महिला डॉक्टर के साथ हो कुछ जनता को पता तक नहीं था कि क्या हो रहा है जब तक हमने आंदोलन चालू नहीं किया था तो ऐसा नहीं है कि डॉक्टर के साथ हुआ है ये महिला के साथ हुआ है हिंदुस्तान की बेटी के साथ हुआ है तो इसके लिए पूरी आवाज़ उठनी चाहिए हर एक हिंदुस्तान की आवाज़ उठनी चाहिए अभी मेरे को पता है जो आरोपी है अभी आरोपी पकड़ा गया उसके बारे में क्या करेगा दो हथियारे हैं उनको पकड़ना चाहिए और उनको चाहिए ताकि कोई भी ऐसी गलती दोबारा करने से डर आपको लगता है कि इसके अंदर तो हाँ बिल्कुल हमें रखना है पक्का बचा रही है वरना कहीं लगता ही नहीं उन्होंने सुसाइड बताया पहले इस केस को उन्होंने हद सबूत मिटाने की कोशिश करी पुलिस पे हमला किया तो पक्का उसमें पक्का शामिल होगी यहाँ पे देख सकते हैं कि जो वहाँ की जो पॉलिटिकल है उसके अंदर में पॉलिटिकल का हाथ है क्योंकि उनके ऊपर गुना भी दाखिल नहीं हुआ उसके ऊपर छात्रा के ऊपर बार बार पे हमला भी हुआ है ये यह पे कहना हुआ है ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो महिला महिला क्या? हर भारत देश की बेटी यहाँ पे सुरक्षित नहीं है ये सरकार क्या कर रही है ये लोगों को समझना है यहाँ पे जो जनता जो है महिला जो बेटी होती है हर किसी की बेटी होती है लेकिन वो इस भारत देश के अंदर में सेफ नहीं है उनको न्याय मिलने के लिए आज यहाँ पे जो मेन हॉस्पिटल की जो छात्रा है यहाँ पे ईयर जो मेडिकल कॉलेज के जो स्टूडेंट है यहाँ पे आए हुए लेकिन उनके ऊपर जब अत्याचार होता है तो कोई जो आम जनता है ये आम जनता, कोई आवाज नहीं। लेकिन यहाँ पे खुद खुद उठाने के लिए खड़े हो गए यहाँ पे देखते बहुत सी यहाँ पे पब्लिक खड़ी है मैडम संगा है जे डॉक्टर है सांगणं म्हणजे नेमकं काय करायला पाहिजे जे भाग आता मला तुम्ही सांगा तुमची मुलगी जर बायच जर एखादी मुलगी ही प्रत्येकाची मुलगी असते अशा प्रत्येक ठिकाणी जर मुली बलतात किंवा याच्यावर करतात तर त्याच्याबद्दल जनताने काय करायला पाहिजे पाहू शकता की या इथले जे पेशंट इथं आलेले आहेत त्यांचे इथे पेशंट आहेत ते सुद्धा म्हणतात की जे सरकार जे आहे सरकारने महिलाला सुरक्षित ठेवायला पाहिजे आणि जे आरोपी जे आहेत आरोपीवरती

ये घटनाएँ आए दिन होती रहती है और ये जारी है पिछली बार जैसा निर्भया केस हुआ था आपने दिल्ली में देखा था कोई देश कोई देश की जनता साथ आ गई थी उसके बाद भी कोई कड़क ऐसा कोई कानून नहीं आया ये भी एक डॉक्टर के साथ वही घटना नहीं है ये एक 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 महिला के साथ हुई घटना है जो कि आए दिन होती रहती है बट सरकार इससे कुछ कड़क कदम नहीं उठा पा रही है पाँचवा दिन है स्ट्राइक का हम हम जैसे और भी कॉलेजेस में देश भर में कॉलेज में डॉक्टर्स धरना प्रदर्शन कर रहे हैं इस पर भी सरकार की कोई नीति नहीं आ रही है जो कि बहुत गलत है हम सरकार से गुजारिश करते हैं कि जल्द से जल्द इस पर कड़ा फैसला लिया जाए कि कड़क कानून बनाया जाए ताकि आए दिन जो ऐसी घटनाएं होती रहती है इसके लिए बार बार डॉक्टरों को सड़कों पर तो ना आना पड़े जनता को सड़कों पर तो ना आना पड़े इसके लिए थोड़ी कड़क कानून बनाया जाए और जल्द से जल्द जो हमारी डॉक्टर हैं उसके साथ जो दुष्कर्म हुआ है जो मर्डर हुआ है उसके खिलाफ जल्द से जल्द जो मुजरिम है उसको पकड़ के उसके खिलाफ जल्द से जल्द कार्रवाई किया जाए एक ऐसा ऐसा कदम उठाया जाए जो एक समाज में संदेश फैलाए कि ऐसी घटनाएं आए जिन नाबारा ना दोबारा ना कर मेरे को ये बताइए जब तक ये आप, आपका जो आपको तब तक, तक चलेगा ये तब तक चलेगा जब तक हमें इंसाफ नहीं मिल जाता हमारी डॉक्टरों को इंसाफ नहीं मिल जाता जब तक ये कोई सरकार गलत कानून नहीं लाती हम हम जारी रखेंगे ये देखिए यहाँ पे जो जो स्टूडेंट हो जो छात्रा जो मेडिकल कॉलेज के इनका कहना यही है कि यहाँ पे जब तक उनको न्याय नहीं मिलेगा तब तक ये स्ट्राइक चलती रहेगी ये देखते कि जो जो भारत सरकार है ये कब तक इनके ऊपर इनको कब न्याय दे दी ये बड़ा सवाल ये छात्रा के साथ में पड़ा हुआ है ये देख सकते कि अभी पूरी जो छात्रा जो यहाँ पे खड़े हुए अंदर पेशेंट भी पड़े हुए बाकी जो लोग है यहाँ पे लोगों को पूछा गया कि वो भी बोलते हैं कि उनको न्याय मिलना चाहिए दे। देखते ये महाराष्ट्र सरकार उनको भारत सरकार है सॉरी भारत सरकार है इनको न्याय कब देख राज्य प्रतिनिधि देवी